मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिरे बिहारी। राम सिया राम सिया राम जय जय राम। भरत बिनय सादर सुनी, करिय विचारु बहोरी। करब साधु मत लोक मत, नृपनय निगम निचोर। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। पहले भरत की विनती आदर पूर्वक सुन लीजिए, फिर उस पर विचार कीजिए, तब साधु मत लोक मत राजनीति और वेदों का निचोड़ निकाल कर वैसा ही कीजिएगा। गुरु अनुराग भरत जब देखी, राम हृदय आनंद विसेखी। भरत ही धर्म धुरंधर जानी, निज सेवक तन मानस वाणी। भरत जी पर गुरु जी का स्नेह देखकर श्री रामचंद्र जी के हृदय में बहुत आनंद हुआ। भरत जी को धर्म धुरंधर और तन मन वचन से अपना सेवक जानकर बोले गुर आयस अनुकूला, बचन मंजु मृदु मंगल मूला। नाथ सपत पितु चरण दोहाई, भयउ न भुवन भरत सम भाई। श्री रामचंद्र जी गुरु की आज्ञा के अनुकूल मनोहर कोमल और कल्याण के मूल वचन बोले हैं। हे नाथ, आपकी सौगंध और पिताजी के चरणों की दुहाई मैं सत्य कहता हूँ, विश्व भर में भरत के समान भाई कोई हुआ ही नहीं। जे गुर पद अम्बुज अनुरागी, ते लोकहु बेदहु बड़ भागी। राउर जा पर यस अनुरागू, को कहि सकई भरत कर भागू। जो लोग गुरु के चरण कमलों के अनुरागी हैं, वे लोक में भी और वेद में भी बड़भागी होते हैं। जिस पर गुरु का ऐसा स्नेह है, उस भरत के भाग्य को कौन कह सकता है। लखी लघु बंधु बुद्धि सकुचाई, करत भरत पर भरत बड़ाई। भरत कहु सो किए भलाई, यस कही राम रहे अरगाई। छोटा भाई जानकर भरत के मुँह पर उसकी बड़ाई करने में मेरी बुद्धि सकुचाती है। भरत जो कुछ कहे वही करने में भलाई है, ऐसा कहकर श्री रामचंद्र जी चुप हो रहे। तब मुनि बोले भरत सन सब संकोच तजितात। कृपा सिंधु प्रिय बंधु सन, कहूँ हृदय के बात। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। तब मुनि भरत जी से बोले, हे तात, सब संकोच त्याग कर कृपा के समुद्र अपने प्यारे भाई से अपने हृदय की बात कह डालो। सुनि मुनि बचन राम रुख पाई, गुरु साहिब अनुकूल अघाई। लखी अपने सिर सब छरु भारू, कही न सकही कछु करई विचारू। मुनि के वचन सुनकर और श्री रामचंद्र जी का रुख पाकर गुरु तथा स्वामी को भरपेट अपने अनुकूल जानकर सारा बोझ अपने ही ऊपर समझकर भरत जी कुछ कह नहीं सकते। वे विचार करने लगे। पुलक शरीर सबा भय ठाड़े, नीरज नयन नेह जल बाड़े। कहब मोर मुनिनाथ निबाहा, एते अधिक कहो मैं काहा। शरीर से पुलकित होकर वे सभा में खड़े हो गए। कमल के समान नेत्रों में प्रेमाश्रुओं की बाढ़ आ गई। वे बोले, मेरा कहना तो मुनिनाथ ही निभा दिए। जो कुछ मैं कह सकता था वह उन्होंने ही कह दिया, इससे अधिक मैं क्या कहूँ। मैं जानऊ निज नाथ सुभाऊ, अपराधी पर को न काऊ। मोह पर कृपा स्नेहु बिसेखी,
खेलत खूनी से न कबहूँ देखी। अपने स्वामी का स्वभाव मैं जानता हूँ। मैं अपराधी पर भी कभी क्रोध नहीं करते। मुझ पर तो उनकी विशेष कृपा और स्नेह है। मैंने खेल में कभी उनकी अप्रसन्नता नहीं देखी। शिशुपन ते पहिरहु न संगु, कबहु न किन्ह मोर मन भंगु। मैं प्रभु कृपा रीति जिय जोही, हारेउ खेल जितावहि मोही। बचपन से ही मैंने उनका साथ नहीं छोड़ा और उन्होंने भी मेरे मन को कभी नहीं तोड़ा। मेरे मन के प्रतिकूल कोई काम नहीं किया। मैंने प्रभु की कृपा की रीति को हृदय में भली भांति देखा, अनुभव किया है। मेरे हारने पर भी खेल में प्रभु मुझे जिता देते रहे हैं। भरत जी ऐसा कह रहे हैं। महु स्नेह संकोच बस, सन्मुख कहि न बैन। दर्शन त्रिपित न आजु लगी, प्रेम पियासे नैन। अमंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। मैंने भी प्रेम और संकोच बस कभी सामने मुँह नहीं खोला। प्रेम के प्यासे मेरे नेत्र आज तक प्रभु के दर्शन से तृप्त नहीं हुए। विधि न सकेहु सही मोर दुलारा, निज बिचु जननी बीस पारा। एहु कहत मोहिया जुन शोभा, अपन समुझ साधु सुचि को भा। प्रभु परंतु विधाता मेरा दुलार न सह सका। उसने नीच माता के बहाने अंतर डाल दिया। यह भी कहना आज मुझे शोभा नहीं देता, क्योंकि अपनी समझ से कौन साधु और पवित्र हुआ है। मातु मंदी मैं साधु सुचाली, उरयस आनत कोटि कुचाली। फरहि की कोदव बाली सुशाली, मुक्ता प्रसव की सम्बुक काली। माता नीच है और मैं सदाचारी और साधु हूँ, ऐसा हृदय में लाना ही करोड़ों दुराचारों के समान है। क्या कोदो की बाली उत्तम धान फल सकती है? क्या काली घूंघी मोती उत्पन्न कर सकती है? सपने दोष कलेसु न काहू, मोर अभागे उदति अवगाहू। बिनु समुझे निज अगय परिपाकू, जारिय जाय जननी कहि काकू। स्वप्न में भी किसी को दोष का लेश भी नहीं है। मेरा अभाग्य ही अथाह समुद्र है। मैंने अपने पापों का परिणाम समझे बिना ही माता को कटु वचन कहकर व्यर्थ ही जलाया। हृदय हेरि हारेहु सब ओरा, एक ही भांति भले ही भल मोरा। गुर गोसाई साहिब सिय रामू, लागत मोहिनी के परिणामू। मैं अपने हृदय में सब ओर खोज कर हार गया। एक ही प्रकार भले ही मेरा भला है, वह यह है कि गुरु महाराज सर्वसमर्थ हैं और श्री सीताराम जी मेरे स्वामी हैं। इसी से परिणाम मुझे अच्छा जान पड़ता है। साधु सबा गुर प्रभु निकट कहूँ, सुथल सत्य भाव। प्रेम प्रपंचु की झूठ फूर, जानहि मुनि रघुराव। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। साधुओं की सभा में गुरुजी और स्वामी के समीप इस पवित्र तीर्थ स्नान स्थान में मैं सत्य भाव से कहता हूँ, यह प्रेम है या प्रपंच, झूठ है या सच, इसे मुनि वशिष्ठ जी और अंतर्यामी श्री रघुनाथ जी भली भांति जानते हैं।
भूपति मरन प्रेम पनु राखी, जननी कुमति जगतु सब साखी। देखी न जाहि बिकल महतारी, जरहि दुसह जरपुर नर नारी। प्रेम के प्रण को निभा कर पिताजी का मरना है और माता की कुबुद्धि दोनों को सारा संसार जानता है। माताएं व्याकुल हैं, वे देखी नहीं जाती। अवधपुर के नर नारी दुसह ताप से जल रहे हैं। मही सकल नरथ कर मूला, सो सुनि समुझि सही सब सूला। सुनि बन गवनु किन रघुनाथा, कर मुनि भेष लगन सिय नाथा। आरामा बिन पाइन पाया दे पाए, सकरु साचि रखेहु ये घाये। बहुरी निहारि निषाद सनेहु, कुलिस कठिन कर भयउ न बेहु। मैं ही इन सारे अनर्थों का मूल हूँ, यह सुन और समझकर मैंने सब दुख सहा है। श्री रघुनाथ जी लक्ष्मण और सीता जी के साथ मुनियों का सा भेष धारण बिना जूते पहने पैदल ही वन को चले गए। यह सुनकर शंकर जी साक्षी हैं, इस घाव से मैं भी जीता रह गया। यह सुनते ही मेरे प्राण निकल गए कि नहीं गए। फिर निषाद राज का प्रेम देखकर भी इस वज्र से भी कठोर हृदय में छेद नहीं हुआ। अब सब आखि न देखे हुआई, जियत जीव जड़ सब ही सहाई। जिनहि नीरखि मग सांपिन बीछी, तजहि विषम विष तामस तीछी। अब यहाँ आकर सब आँखों देख लिया। यह जड़ जीव जीता रहकर सभी सहावेगा, जिनको देखकर रास्ते की सांपनी और बिच्छी भी अपने भयानक विष और तीव्र क्रोध को त्याग देती हैं। तेहि रघुनंदन लखनु सिय अनहित लागे जाय, तासु तनय तजि दुसह दुख दयउ सहाय वकाय। अमंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी।